अभी जो है यहाँ से जो हाइड्रोलिक्स का हम लोग जो पुश रॉड को ओपन किया है, यहाँ से थोड़ा पेट्रोल देंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं कि टाइमिंग का जो मतलब ये जो पेनियम है ये ऐसे बहुत प्ले है। ऐसे प्ले रहने से क्या होगा, स्वागत है आप सबको हमारे चैनल पे। दोस्तों मैं हूं कमालुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कमाल ऑटोमोबाइल। दोस्त आज का जो वीडियो का टॉपिक है आप देख सकते हैं, ये जो क्लासिक 350 BS4 मॉडल है, 2018 का मॉडल है। दोस्तों इस बाइक का पूरा प्रॉपर हम लोग सर्विसिंग करने वाला है। सर्विसिंग में क्या क्या काम करना पड़ता है हम लोगों को, वो आप लोगों को हम वीडियो के जरिए से दिखाएंगे दोस्तों। तो दोस्त इस बाइक का एक इंजन में एक साउंड कैट कर रहा है, टिक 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 साउंड कैट कर रहा है। ये साउंड बुलेट बाइक में बहुत फेमस है और बहुत बाइक में देखा है। तो इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉर्ट आउट करेंगे, टिक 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 साउंड एक्चुअली कहाँ से हो रहा है। इसका जो डीकम्प्रेसर है उसका थोड़ा स्पिन टूट जाने से भी ऐसे प्रॉब्लम क्रिएट करता है। फिर इसका जो टाइमिंग जो हम लोग पेनियम है वहाँ पे भी थोड़ा पहले रहने से अब ऐसे साउंड का। तो चलिए एक्चुअली इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉर्ट आउट करेंगे, कहाँ से ये प्रॉब्लम हो रहा है। पहले आपको साउंड आता है तो की को हम लोग किया है ऑन, अभी बाइक को स्टार्ट करने वाला है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ टिक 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 एक साउंड कैट कर रहा है दोस्तों। तो दोस्त कभी कभी क्या होता है, इसका जो हाइड्रोलिक्स है वो भी खराब हो जाता है। तो दोस्त अभी फाइनली हम लोगों का जो मोबिल हम लोग ड्रेन कर दिया, आप देख सकते हैं। इसका यहाँ पे रहता है एक 12 नंबर का, एक 19 नंबर, 8 नंबर का, तीनों नट ओपन मोबिल ड्रेन हो जाता है। अभी जो है दोस्तों इसका पार्ट बाय पार्ट हम लोग ओपन करेंगे। जैसे इसका साइलेंसर ओपन करेंगे, इसका जो गार्ड है ओपन करना पड़ेगा, इसका सीट ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। टैंकी ओपन अच्छे पॉकेट रहता है। यहाँ पे जो पेनियम रहता है यहाँ पे बहुत ज्यादा डस्ट पार्टिकल यहाँ पे जम के चेन को डैमेज कर देता है दोस्तों। तो यहाँ पे प्रॉपर यहाँ पे सर्विसिंग करना पड़ेगा।
ठीक है, ये हम लोग ऊपर टाइमिंग बनाया है। टाइमिंग का जो पेनिया में ये कभी कभी क्या होता है, बहुत ज़्यादा प्ले हो जाता है। ठीक है, देखिए बहुत प्ले हो गया। हाँ। तो इसको थोड़ा टाइट कर देंगे। ये क्या होगा, ज़्यादा प्ले होने से क्या होता है, हाँ। तो यहाँ पे एक प्ले हो जाने से क्या होता है, कभी ऐसे देखिए ये वाला जो प्ले होता है, ये भी प्ले बहुत ज़्यादा प्ले होगा, थोड़ा टाइट करना पड़ेगा। ज़्यादा टाइट ज़्यादा लूज भी नहीं रहेगा, थोड़ा नॉर्मल रहेगा। इसको कैसे एडजस्ट किया जाता है आप लोग हम दिखाएंगे। तो यहाँ पे हाइड्रोलिक्स जो देख सकते हैं, ये हम लोगों का हाइड्रोलिक दिया हुआ है। ये अगर खराब रहेगा तो यहाँ से पता चल जाएगा हम लोगों का, यहाँ पे पुश करने से देख सकते हैं। ये जो हम लोगों का वेल्व है इनटेक वाला, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा पुश करने से ना ये प्ले होगा। हाइड्रोलिक्स अगर खराब रहेगा तो इसका जो हाइड्रोलिक्स है ना ये परफेक्ट है। ठीक है, देखो बहुत जोर जोर यहाँ से पुश कर रहा है, और ये खराब रहेगा तो यहाँ से पुश होगा। ठीक है, ये वाला भी अच्छा है। देखिए दोस्तों, आपको दिखाने के यहाँ पे थोड़ा दिखा, ये वाला भी एकदम परफेक्ट है। ठीक है, ये पुश रॉड, ये हाइड्रोलिक्स यहाँ पे लगा हुआ है, दोनों हाइड्रोलिक्स, ये वाला है और ये वाला। ये खराब रहेगा तो यहाँ से पुश करने से ना पता चल जाएगा, लेकिन अभी परफेक्ट है, बिल्कुल अभी ठीक है। वॉशिंग भी बहुत अच्छे से हम लोग कर चुका है, और इसको थोड़ा टाइट कर टाइमिंग की तरह टाइट करके हम लोग आप देख सकते हैं। ये जो आप देख सकते हैं ये डीकम्प्रेसर, इसका यहाँ पे छोटा वाला, यहाँ पे दिखाओ कैमरामैन को, मैं बोलूँगा यहाँ पे थोड़ा दिखाने के लिए। ये देख सकते हैं यहाँ पे एक डीकम्प्रेसर करके स्क्रीन, छोटा वाला स्क्रीन है। इसका कीमत कितना होगा, 300-350 रुपये होगा, छोटा वाला यहाँ पे डीकम्प्रेसर का। ये अभी ये भी काम नहीं करेगा तो दोस्तों ऐसे टिक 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 ऐसे करके साउंड कम करता है। ठीक है, तो ये अभी बिल्कुल एकदम फर्स्ट क्लास है, ये भी हम लोगों का एकदम बिल्कुल ठीक है। कभी कभी क्या होता है, यहाँ से जो हम लोगों का वाल पंप है, वाल पंप का जो गरारी रहता है यहाँ से ना चुप हो जाता है। इससे कारण क्या होता है, वो भी ठीक से हम लोगों को ऑपरेट नहीं करता है। तो दोस्त यहाँ पे देख सकते हैं इसके जो टाइमिंग जो हम लोग लिए हैं, देखिए ये जो डॉट है और ये डॉट आमने सामने रहना चाहिए। और यहाँ पे देखते हैं क्रैंकशाफ्ट में एक तो डॉट है, यहाँ पे दिखाओ, यहाँ पे डॉट है, देखो यहाँ पे एक तो डॉट है और यहाँ पे एक डॉट है। ये दोनों आपस में मिलाने से हम लोगों का टाइमिंग आ जाता है पूरा टॉप में, और पिस्टन हम लोगों का भी टॉप में। ठीक है, अभी थोड़ा दोस्तों आप देख सकते हैं इसका टाइमिंग का जो मतलब ये जो पेनिया है, ये ऐसे बहुत प्ले है। ऐसे प्ले रहने से क्या होगा, कड़क हम लोगों का अभी परफेक्ट हो गया दोस्तों। ठीक है, बिल्कुल अभी ठीक है टाइमिंग हम लोगों का। अभी इसका जो प्लेट है यहाँ पे, तो प्लेट का यहाँ पे तो वो प्लेट है ना, एक का पसर, ये भी हम लोगों का फर्स्ट क्लास काम कर रहा है। ठीक है, चलिए अभी प्लेट को इसमें हम लोग ऐड करेंगे। तो प्लेट होता है, प्लेट नहीं लगाने से बहुत ज़्यादा गाड़ी वाइब्रेट करेगा दोस्तों। ठीक है,
दोनों वाशर आप देख लीजिए यहाँ पे, दोनों सीम वाशर रखता है यहाँ पे। देखिए दोनों सीम वाशर यहाँ पे जरूर देना दोस्तों। तो सो गाइस अभी देख सकते हैं फाइनली हम लोगों का पूरा कंप्लीट काम हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका जो एग्जॉक्स हमने लगा दिया है, ये 7 एग्जॉक्स है, ठीक है। इसका साउंड क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है। अभी एक आरएच कवर इसमें ऐड कर दिया, मोबाइल हम लोग नया इसमें ऐड हुआ है, ठीक है। तो आपको हम साउंड सुना रहे हैं, आप देख सकते हैं की को हम लोग, हाँ ठीक है की को हम लोग ऑन कर दिया। साउंड दोस्तों देख लीजिए, एकदम बढ़िया क्वालिटी आप तो साउंड आया दोस्तों। कोई एकदम टिक टिक टिक, पहले क्या हो रहा था टिक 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 करके साउंड गाइड कर रहा था, अभी एकदम वो साउंड बिल्कुल खत्म हो चुका है दोस्तों। आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट हो चुका है हम लोगों का बिल्कुल। अभी हम लोगों का बाइक साउंड बहुत अच्छा क्वालिटी हुआ, ठीक है दोस्तों। तो दोस्त आपने क्या देखा, जो रॉयल एनफील्ड क्लासिक में जो टाइमिंग को कैसे लिया जाता है, इसका वॉशिंग मतलब सर्विसिंग कैसे होता है दोस्तों वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो लाइक का शेयर जरूर करना। और अभी तक मेरा चैनल में अगर पहली बार आए हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि पॉलिटिक्स ऐसी इन्फॉर्मेशन अगर चैनल पर मिलता रहेगा। तो थैंक यू सो मच, ऑल द बेस्ट। मिलते हैं कोई नेक्स्ट कोई टॉपिक लेकर दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।